पहाड़ अब ख्वाबों में आते हैं। सुबह अलसाई आंखों से मुझे जगाने आते हैं, बैठते हैं साथ में और याद दिलाते हैं उस चोटी की जहां बैठकर गीत गाए थे कभी। शहर की भीड़ में चलते हुए भी दिल पहाड़ों से दूर नहीं जाता। अगर रोटियों की मजबूरी ना होती तो मैं कभी पहाड़ छोड़कर नहीं आता।